नमस्कार दोस्तों, सिंपल स्वादिष्ट बाय लक्ष्मी पुरोहित के चैनल में एक बार फिर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आज की हमारी रेसिपी बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग है, टेस्टी है और बहुत ही ज़्यादा हाइजीन भी है। इसमें मैं किसी भी तरह के केमिकल या कलर का इस्तेमाल नहीं कर रही हूँ। तो फ्रेंड्स चलिए आज हम बनाते हैं इंस्टेंट गोला। गोला किसे नहीं पसंद, गोला सभी को पसंद होता है। सभी वर्ग के लोग इसे बड़े ही चाव से खाना पसंद करते हैं और साथ ही बच्चों का तो बहुत ही ज़्यादा फेवरेट होता है। लेकिन हम हर रोज़ बाहर का गोला अपने बच्चों को नहीं खिला सकते। चलिए घर पर ही हेल्दी तरीके से गोला बनाने की इंस्टेंट रेसिपी मैं आज आपको बताती हूँ, जिसके लिए आपको किसी भी तरह की चाशनी बनाने की ज़रूरत नहीं है, ना ही कलर और फ्लेवर ऐड करने की ज़रूरत है। आपके घर पर ही रखे हुए इंस्टेंट पैकेट से मैं आपको इंस्टेंट गोला बनाना बताती हूँ। सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और बेल आइकन को दबा दें ताकि आने वाले वीडियोस आपको सबसे पहले मिले। जैसे कि मेरे पास ये इंस्टेंट मिक्स है जिसका ऑरेंज फ्लेवर मैं ले रही हूँ और दूसरा फ्लेवर है मेरे पास मिक्स बेरी, जो कि इजीली अवेलेबल नहीं होता है। मैंने ऑनलाइन मंगाया था तो मुझे बहुत ही अच्छा लगा इसका फ्लेवर। ये भी मेरे पास है, इसीलिए मैं इसका इस्तेमाल कर रही हूँ। तो चलिए इसी तरह के कुछ इंस्टेंट मिक्स लेकर हम बनाते हैं हमारा गोला। ये जो आप कटोरी देख रहे हैं, इन तीनों कटोरी में मैंने 2-2 गिलास पानी डाल दिया है। तो फ्रेंड्स ये हमारा 2 गिलास पानी है और ये मेरा हाफ कप पाउडर इंस्टेंट मिक्स है ऑरेंज फ्लेवर वाला, ये डाल देते हैं। अगर आप इसे थोड़ा ज़्यादा खट्टा बनाना चाहते हैं तो इसमें आप थोड़ा ज़्यादा पाउडर मिला सकते हैं। अब ये हमारा मिक्स बेरी फ्लेवर, इसे भी मैंने 1 चमचा भर के ले लिया है, यानी कि करीबन आधा कप है ये। इसे भी डाल देते हैं। और ये जो तीसरा वाला है इसे हम नींबू फ्लेवर देंगे फ्रेंड्स। तो इसमें मैं डाल रही हूँ नींबू। मैंने 3 चम्मच नींबू का रस डाल दिया है इस पानी में और अब मैं इसमें आधा कप शक्कर डाल रही हूँ। वैसे तो आपको अब इसमें कुछ भी डालने की ज़रूरत नहीं है, इसे अच्छे से मिक्स करके भी आप इसका गोला बनाने के लिए फ्रीज़र में रख सकते हैं। लेकिन इसे थोड़ा सा चटपटा बनाने के लिए मैं इसमें कुछ और चीज़ें ऐड कर रही हूँ। ये जो हमारा 1 चम्मच के करीब बचा हुआ जो नींबू का जूस है वो भी मैं आधा आधा करके इन दोनों में डाल देती हूँ, जिससे कि इसमें बहुत ही अच्छा सा फ्लेवर आ जाएगा। ये आधा चम्मच इसमें डाल दिया और आधा चम्मच मैंने इसमें डाल दिया। एकदम थोड़ा सा 2 चुटकी के करीब भी नमक डालेंगे, ज़्यादा नहीं। इसमें भी डालेंगे 2 चुटकी के करीब नमक और इसमें डालेंगे 3 चुटकी के करीब नमक। अब डालते हैं चाट मसाला। फ्रेंड्स ये ऑप्शनल है, अगर आप इसका टेस्ट पसंद करते हैं तो ज़रूर इस्तेमाल करें। इसमें मैं डाल रही हूँ 1 चम्मच चाट मसाला। ये बहुत ही छोटी वाली चम्मच है फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं जो आइसक्रीम खाने के लिए हम लोग यूज़ करते हैं, ये वो वाली चम्मच है। तो 1-1 चम्मच मैंने चाट मसाला दोनों में डाल दिया है और हमारी नींबू जूस की फ्लेवर में 1.5 चम्मच चाट मसाला डाल देते हैं। और फ्रेंड्स साथ ही मैं इसमें डाल रही हूँ थोड़ा सा काला नमक। तो 2 चुटकी के करीब मैंने यहाँ पर काला नमक डाल दिया इसमें, 2 चुटकी इसमें काला नमक और 3 चुटकी के करीब नींबू फ्लेवर वाले शरबत में काला नमक। अब इन तीनों को अच्छे से मिक्स कर लेना है तब तक जब तक कि इसके अंदर जो पाउडर है वो अच्छी तरह से घुल ना जाए। तो फ्रेंड्स हमारा इंस्टेंट गोला मिक्स एकदम तैयार है। हम सेट करने के लिए इस तरह के कांच के ग्लास है मेरे पास, इसमें डाल रही हूँ। और इस तरह के प्लास्टिक के ग्लास अगर आपके पास अवेलेबल है तो आप इस तरह के ग्लास का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इस तरह से हमने अपने ग्लास भरकर तैयार कर लिए हैं। अब जो ये बचा हुआ जूस है इसे हम अपने कंटेनर में भर लेते हैं। तो इस तरह के कुछ कंटेनर है मेरे पास, बचा हुआ जूस इसमें डाल देते हैं। इस तरह के अगर डिब्बे भी है आपके पास तो इसका इस्तेमाल भी आप कर सकते हैं। फ्रेंड्स हमारा ये गोला के सिरप एकदम तैयार है। अब इन्हें ढक कर रख देते हैं फ्रीज़र में। अब हम इसमें बीच में छेद कर देते हैं इस तरह से। ये जो हमारी आइसक्रीम स्टिक है ये इसमें डाल देते हैं इस तरह से। तो हमारे सारे ग्लास कवर करके एकदम तैयार है। हमने इसमें कैंडी स्टिक भी डाल दी है। अब इनसे हम फ्रीज़र में डाल देंगे तब तक जब तक कि ये अच्छे से सेट ना हो जाए। तो फ्रेंड्स 7 से 8 घंटे हो चुके हैं और मैंने अपने गोलास को फ्रीज़र से निकाल लिया है। ये ग्लास में देख लेते हैं कि इनका क्या हाल है।
तो फ्रेंड्स बहुत ही बढ़िया तरीके से हमारे गोला चुस्की बनकर एकदम तैयार है। आप देख सकते हैं कि एकदम बढ़िया वाली जो लॉरी वाले गोला बनाते हैं उसी तरह की गोला चुस्की बनकर तैयार है। आप इस पर थोड़ा सा चाट मसाला या नमक डालकर इसका मज़ा दुगना कर सकते हैं। तो बाहर बहुत गर्मी है, इससे पहले कि हमारे गोला पिघल जाए चलिए मैं इस पर रोज़ सिरप डाल देती हूँ थोड़ा सा। इसे मैंने जो रोज़ सिरप होता है, रोज़ शरबत बनाने के लिए हम लोग जो घर पे रखते हैं उसका इस्तेमाल किया है। उसमें 1 चम्मच पानी डाल के उसे थोड़ा सा पतला कर दिया है। इस तरह से भी ये बहुत ही बढ़िया लगता है फ्रेंड्स। तो हमारे गोला बनकर तैयार है। ये हमारा नींबू फ्लेवर गोला, ये मिक्स बेरी फ्लेवर गोला और ये हमारा ऑरेंज गोला। तो बहुत ही आसानी से निकल आता है इस तरह से और बहुत ही बढ़िया हमारे गोला बनकर तैयार है। आप चुस्की का मज़ा उठाइए। बहुत ही हाइजीन है फ्रेंड्स और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। साथ ही डिब्बे में हमारे गोलास कैसे जमे हैं वो भी देख लेते हैं। ये अभी पूरी तरह से तैयार नहीं है, इसे थोड़ी देर और फ्रीज़र में रखेंगे। दूसरे डिब्बे भी देख लेते हैं। तो फ्रेंड्स हमारे गोला सिरप जिसे मैंने फिर से सेट करने के लिए फ्रीज़र में रख दिया था बहुत ही अच्छे से सेट होकर तैयार है। चलिए अब इनसे भी हम एक अच्छा सा चम्मच गोला बनाकर तैयार कर लेते हैं। फ्रेंड्स चम्मच गोला हम इस ग्लास में बनाने वाले हैं। ये चम्मच गोला मुझे मेरे बचपन की याद दिलाता है फ्रेंड्स। स्कूल के बाहर हम 1-1 रुपये में क्या बढ़िया चम्मच गोला खाते थे। तो चलिए अपनी यादों को ताज़ा करते हैं और मिक्स चम्मच गोला बनाकर तैयार करते हैं। तो आपको इन सिरप्स को क्या करना है, जो कि बहुत ही अच्छे से जम चुके हैं, इस तरह से क्रश कर लेना है इस आइस को पूरी तरह से। और ये बहुत ही आसानी से क्रश हो भी जाती है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। इसी तरह से सारी आइस को आपको क्रश कर लेना है। तो फ्रेंड्स इस तरह से मैंने अपना गोला का ग्लास तैयार कर लिया है। देख सकते हैं आपकी 3 कलर में कितना ही बढ़िया लग रहा है। ये बहुत ही इंटरेस्टिंग दिखने में भी है और खाने में ही उतना ही इंटरेस्टिंग होने वाला है। तो चलिए इसे थोड़ा सा और सजा देते हैं। इस पर डालते हैं थोड़ा सा सब्जा जो कि ऑप्शनल है, अगर आप डालना चाहते हैं तो डाल सकते हैं। साथ ही इसमें डालते हैं थोड़ा सा काला नमक 2 चुटकी के करीबन, ताकि जो इसकी खटास है उसको ये काला नमक बैलेंस कर सके। और थोड़ा सा चाट मसाला भी डाल देते हैं जिससे कि इसका चटाका और भी ज़्यादा बढ़ जाएगा। अब इस पर डालते हैं थोड़ा सा रोज़ सिरप। फ्रेंड्स इससे इसका टेस्ट और भी ज़्यादा बढ़िया आने वाला है। ये आपके घर में जो रोज़ सिरप अवेलेबल होते हैं इस तरह के जिससे आप शरबत बनाते हैं, ये रोज़ सिरप आप इसमें इस्तेमाल कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स कैसी लगी आपको हमारी ये रेसिपी, ज़रूर शेयर कीजिएगा सभी दोस्तों के साथ और कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आपको हमारी ये झटपट गोला रेसिपी कैसी लगी। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर दीजिए और साथ ही नोटिफिकेशन बेल का दबाना बिल्कुल ना भूलिएगा। फ्रेंड्स अपने सारे फैमिलीज़ में इसे शेयर कर दीजिए और साथ ही मेरे वीडियो को लाइक करना तो बिल्कुल ना भूलिएगा। मिलते हैं इसी तरह की और भी बहुत सारी चटपटी रेसिपीज़ के साथ। तब तक के लिए सिंपल स्वादिष्ट बाय लक्ष्मी पुरोहित के चैनल को देखते रहिएगा।